अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। जी दोस्तों, हमने इस गाड़ी का जो है ना पिस्टन भी नया डाला है, रिंग पिस्टन भी नए डाले हैं, वॉल भी नया डाले हैं, टैमिक चैन भी न्यू डाली है और ऑयल पंप वाली गरारी भी न्यू डाली है। टैमिक चैन भी न्यू डाली है, पिस्टन भी नया डाला है दोस्तों, वॉल भी न्यू डाले हैं, समझो सब चीज़ न्यू डाली है। ये गाड़ी का साउंड चेक करें, बिल्कुल बे आवाज़, माशाल्लाह बहुत ही प्यारी आवाज़ है। ये चेक करें, इंजन का साउंड चेक करें। अभी स्लो नहीं रुकेगी, थोड़ी सी इसकी रनिंग हो जाए, रनिंग होने के बाद फिर ये स्लो रुकेगी।